और कैम्फर ये दो ऐसी होम्योपैथी की दवाएं दोस्तों जिन्हें आपको अपने घर में जरूर रखना चाहिए, क्योंकि फर्स्ट स्टेज ऑफ कोल्ड कोराइजा, जी हाँ, अगर आपको तत्काल में सर्दी खांसी जुकाम या नजला या बुखार तक की दिक्कत हो रही है, साथ में आपको बहुत ज्यादा जाड़ा लगता है, ठंडी चिलीनेस बहुत है, तो कैम्फर कपूर आता है दोस्तों 30 पोटेंसी में, हर 2-2 घंटे या 4 घंटे, सुबह दोपहर शाम रात 2 से 3 ड्रॉप सीधे जबान पर ले ले, आपको काफी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अगर जाड़ा नहीं लग रहा है, चिलीनेस नहीं है दोस्तों, तो आपको एकोनाइट लेनी है 30 पोटेंसी में, सेम 2 से 3 ड्रॉप सीधे जबान पर, आपको इन सारी ही समस्याओं की फर्स्ट स्टेज में काफी ज्यादा आराम मिल जाएगा। इस तरह की होम्योपैथी टिप्स के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें या ऊपर दिए गए नंबर पर परामर्श ले सकते हैं।